अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल्ला इकबाल पोल्ट्री फार्म से अब्दुल सत्तार बात कर रहा हूँ। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज जो मेरा सेशन है वो हमारे न्यू फार्मर्स जो हमारे साथ अटैच है उनके लिए है, अवेयरनेस के तौर पे कि अक्सर देखा गया कि बर्ड को किसी भी किस्म का कोई इशू बनता है तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। उन्हें बेसिकली जो छोटी-छोटी इनकी बीमारियाँ हैं उनकी हाव-भाव नहीं है। उसके लिए वो बार-बार हमसे भी राब्ता करते हैं, जो वहाँ के उनके गाँव के या डिस्पेंसरी के डॉक्टर्स होते हैं वेटरनरी, उनसे भी वो राब्ता करते हैं, कल्चर भी करवाते हैं। तो फिर जाके उनको पता चलता है इनको ये प्रॉब्लम चल रही है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हम छोटे-छोटे सेशन करके ये 4-6 बीमारियाँ जो इनकी मेनली चलती हैं, इनके बारे में आपको गोश-गुज़ार किया जाए, बताया जाए, ताकि आपको बर्ड देखते ही पता चल जाए कि इसको क्या प्रॉब्लम चल रही है और आप उसके रिलेटेड ही जो अपनी मेडिसिन वगैरह वो कर सकें। सबसे पहले जो ज़्यादा कॉमन है वो बुखार का हो जाना है। बुखार बर्ड ये छोटा-सा बर्ड होता है, इसका इम्यूनिटी लेवल आपको पता है नॉर्मल सा होता है। तो बुखार कई रीज़न से हो जाता है। एनवायरमेंटल हो जाता है, लाइक ज़्यादा गर्मी होगी, एकदम से ज़्यादा सर्दी होगी, एकदम से बर्ड बहुत ज़्यादा डर गया, बर्ड को ज़्यादा भागना पड़ गया, उस वजह से स्ट्रेस होगी, हल्का-फुल्का बुखार हो जाता है उससे। एनवायर के अंदर हल्का-फुल्का बुखार किसी न किसी बर्ड को रहता ही है। उसकी एक ख़ास शक्ल होती है कि वो जो बर्ड होता है वो ना एक कोने में बैठ जाएगा, उसके ये वाले जो पर यहाँ पर गर्दन के ऊपर पर होंगे वो खड़े हो जाएँगे और वो अजीब-सी जैसे जुरमट-सी बना के वो बैठा होगा, आपको महसूस हो जाएगा कि इसको बुखार है। अब किसी भी बर्ड को जब बुखार होता है तो उसके लिए एक तो हमारे पास वेटरनरी मेडिसिन्स हैं और दूसरा हमारे पास हम उसके मुतरादफ ह्यूमन मेडिसिन भी इस्तेमाल कर लेते हैं। क्योंकि वेटरनरी मेडिसिन जो है ना वो केजी और लीटर में मिलती हैं और काफ़ी कॉस्टली भी होती हैं। जबकि हमारे पास जो कस्टमर्स हैं वो 50 100 या 20 बर्ड्स उन्होंने रखे होते हैं, उन्हें भी ज़ाहिर बात है वो मेडिसिन चाहिए होती है। तो मैं साथ-साथ दोनों मेडिसिन को बयान करता जाऊँगा ताकि दोनों में जो आपको अवेलेबल हो वो आप इस्तेमाल कर सकें। अब बुखार के लिए जो हम लोग अक्सर मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं वो है फ्लोरम। फ्लोरम इंतहाई बेहतरीन मेडिसिन है बुखार के लिए और इसकी जो 1 लीटर की प्राइस है वो तकरीबन 11,000 है, ठीक है? जबकि इसके अल्टरनेटिव अगर हम इस्तेमाल करें ह्यूमन मेडिसिन तो उसके लिए पैनाडोल भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्रूफेन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों की क्वांटिटी, दोनों की जो कैपेसिटी वो सेम है। तो या तो बुखार अगर आपके फ्लोर के ऊपर चल रहा है, बर्ड को है, तो आप उसमें ब्रूफेन भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पैनाडोल भी। अगर आपके पास दूसरा फ्लोरम है, अवेलेबल है तो आप उसको इस्तेमाल करें। उसके बाद बात आ जाती है जी कुरेज़े, ज़ुकाम की। अब ज़ुकाम की कई शक्लें होती हैं। आप अपने बर्ड को सबसे पहले ये मैं बताना चाहूँगा किस तरीके से इंडिकेट कर सकते हैं कि इसको ज़ुकाम चल रहा है। आप जब अपने फ्लोर के अंदर आके रुकेंगे 5 मिनट के लिए तो आप देखेंगे कि आपका जो बर्ड है ना वो नाक छिनक रहा होगा बार-बार ना अपने नोज़ को ना छिनक रहा होगा या अपने पंजे को ना अपने नोज़ के साथ मारेगा, ठीक है? बार-बार मारेगा वो। जब वो बार-बार अपने नोज़ के साथ अपने पंजे को मारेगा इट्स मीन कि आपका फ्लू होना शुरू हो गया है। दूसरी इंडिकेशन ये है कि जब आप रात को लाइट्स बंद करते हैं या आप रात को लेट आते हैं, बर्ड आपका आराम कर रहा होता है, तो उस वक़्त आप ऑब्ज़र्व करेंगे तो कि आपका बर्ड की गिड़गिड़ाहट की आवाज़ आएगी बर्ड को ना, जैसे उनके सीने के ऊपर रेशा है, वो छींके मारेंगे, अजीब-सी एक चीख की आवाज़ आएगी आपको, ठीक है? तो उसके लिए आप वो ज़ुकाम उस टाइम आपका चल रहा होगा। जिस टाइम आपका ज़ुकाम चल रहा है इंडिकेशन इसकी हो गई है, तो उसके लिए हम मेडिसिन क्या रिकमेंड करते हैं, 2 मेडिसिन्स आपके पास होंगी। तो जब ये चीखों की आवाज़ आपको सुनेंगी इट्स मीन कि आपके बर्ड को फ्लू चल रहा है। अब फ्लू अकेला नहीं होगा, फ्लू की एक स्ट्रेस होती है कि उसका साथ बुखार लाज़मी होगा। तो अगर हम फ्लू की मेडिसिन देखें तो हम उसकी प्रिवेंशन के लिए अपनी वैक्सीन भी करवाते हैं, जैसे हमारी H9 H5 की वैक्सीन होती है एंडी के रिलेटेड, ठीक है? उससे भी टाइटल इसका अप हो जाता है। एक इसकी मिलती है, बहुत अच्छी मेडिसिन है, टेलोडॉक्स मिलती है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो बेहतरीन है ज़ुकाम के लिए। और अगर वो आपके पास अवेलेबल नहीं है, फिर इसका एक बड़ा अच्छा-सा कॉम्बिनेशन हमारे पास पड़ा हुआ है, हाइड्रोलिन, वेंटोलिन एंड ब्रूफेन तीनों को मिला के हम लोग इनको पानी चलाएँगे तकरीबन 12 घंटे। उससे ये है कि इनकी जो ज़ुकाम है, हाइड्रोलिन और वेंटोलिन वो कवर कर देगा और जबकि इसका हल्का-फुल्का जो बुखार होगा, वो कवर कर जाएगा ब्रूफेन इसको। अब हम तीसरी
दूसरा बीमारी की तरफ चलते हैं जिसका नाम गम्बोरो है। गम्बोरो का जो टाइम होता है वो तकरीबन दूसरे वीक से स्टार्ट होता है, यानी कि उसको हम कहते हैं कि 12वें से लेके 22 दिनों तक या 16वें से लेके 22 दिनों तक ये गम्बोरो का टाइम होता है, जो पहले दिन होते हैं उसमें। अब गम्बोरो नो डाउट पहले भी आ सकती है, अगर आप वैक्सीन करवाते हैं वो नहीं आती, बहुत अच्छी बात है। अगर वो आ जाती है तो उसकी इंडिकेशन क्या है? जब भी आपके बर्ड को गम्बोरो आएगी तो आप उसका कल्चर करेंगे, ठीक है? जो भी मेंटालिटी निकलती है उसका कल्चर करना ज़रूरी होता है। अगर आप उसका कल्चर करेंगे तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, आपको पता चलना शुरू हो जाएगा, इंडिकेशन का पता चल जाएगा कि ये कौन-सी बीमारी चल रही है। अब जब कल्चर करते हैं, आप अपने बर्ड को खोलते हैं तो उसके सीने के ऊपर, चेस्ट के ऊपर, उसकी लेग्स के ऊपर आपको रेड कलर के धब्बे नज़र आएँगे, रेड स्पॉट होंगे। इट्स मीन वो गम्बोरो का अटैक है। इसकी जो एज होती है पहले 2 वीक के अंदर ये आती होती है। ये 16वें से लेके 22 डेट तक इसकी 22वें दिन तक इसकी वैक्सीन हम करवाते हैं, वही इसका ज़्यादा टाइम होता है इसके आने का। अगर आपके पास गम्बोरो आ गई है तो उसको फिर वैक्सीन करवाना लाज़म होती है, टाइमली करवा लें तो बेहतर है, फिर गम्बोरो से आपकी जान छूट जाएगी। और अगर आपका बर्ड मर रहा है तो उसको चेक करें, अगर उसकी बॉडी के ऊपर स्पॉट है, इनर यानी कि जिल्द के नीचे, चेस्ट के ऊपर, उसके लेग्स के ऊपर, उसके बाजू के ऊपर अगर रेड कलर के स्पॉट है, इट्स मीन आपके बर्ड को गम्बोरो का अटैक हो चुका है, वो बीमारी आ चुकी है। हम चौथी बीमारी की तरफ चलते हैं जी, जो कि बर्ड का जिगर खराब हो जाना जिसको हम बोलते हैं। इसकी मुख्तलिफ किस्में होती हैं, लाइकवाइज ज़्यादा गर्मी की वजह से भी बर्ड का जो जिगर खराब होना शुरू हो जाता है, ठीक है? या टॉक्सिक किस्म की दूसरा फीड खाने की वजह से भी जिगर की प्रॉब्लम्स बन जाती हैं। अब जब जिगर की प्रॉब्लम बनती है तो आपका बर्ड जब निकलना शुरू होता है, आप उसका कल्चर करते हो, तो उसका जब आप पेट चाक करोगे तो उसके जो कलेजी होगी सामने, उसका कलर चेंज हो चुका होगा। उसके ऊपर स्पॉट भी आ सकते हैं वाइट, दूसरा येलो कलर के, या हल्की सी येलो कलर की वो उसकी शेप और दूसरा कलर हो चुका होगा, या उसकी शेप चेंज हो चुकी है, यानी कि उसका जिगर इफेक्ट हो चुका होगा। अब जब जिगर इसका इफेक्ट करता है और काफी हद तक इफेक्ट कर जाता है, देन फिर इसके सडन यानी कि ऑर्गन फेलियर हो जाते हैं, यानी कि एक के बाद एक ना ऑर्गन फेलियर होकर इसकी डेथ हो जाती है। ये सेम लाइकवाइज जैसे हम इंसानों के अंदर हेपेटाइटिस बी और सी है, सेम इसी के अंदर भी यही प्रॉब्लम्स आती हैं। ये उसी वक्त पता चलता है जब हमारी मोर्टेलिटी होना शुरू हो जाती है, ब्लड कमजोर होना शुरू हो जाता है, खुश्क होना, सूखना शुरू हो जाता है, ठीक हो गया, बहुत कमजोर हो जाता है। ये वो वाली इसकी जो है इंडिकेशंस होती है। अब जब आपको पता चलेगा कि इसके जिगर खराब हो गया तो उसके लिए आप मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे, जो कि बेहतरीन जो है। अगर वेटरनरी की तरफ जाते हैं तो लिवर जेल हम इस्तेमाल करते हैं, लिवर जेल प्लस फ्लोरम इस्तेमाल करेंगे, तो वो लिवर जेल जो है वो आपके बर्ड के लिवर को बेहतर करेगा, ठीक है। और जो फ्लोरम होगा वो उसको जो स्ट्रेस की वजह से, लिवर की खराबी की वजह से जो बुखार हुआ होगा, उसको वो उतारना शुरू कर देगा। अब जब अगर आपके पास बर्ड थोड़ा है, आप लिवर जेल को अफोर्ड नहीं कर पाते, तो आप उसके लिए जेटिपार ह्यूमन मेडिसिन के अंदर आता है, आप उसको इस्तेमाल करवा सकते हैं, साथ ब्रूफिन इस्तेमाल कर सकते हैं। जेटिपार का भी बहुत अच्छा रिजल्ट है कि बर्ड को वो फ्रेश कर देता है। अगर हल्का फुल्का कोई शुरुआत के अंदर मामला हो तो उसको वो कवर कर देगा, और जो साथ ब्रूफिन या पैनाडोल चलाएंगे वो उसकी इम्यूनिटी को बेहतर कर देगा, और उसको उसकी जो प्रेशर की वजह से कह लें या बीमारी की वजह से उसको जो बुखार होगा उसको कवर कर देगा। आगे आते हैं हम पांचवी अपनी बीमारी की तरफ, जो हमारे वेयर हाउस के अंदर चल रही होती है, जिसे हम काक्सी कहते हैं। काक्सी की सबसे पहले देखें कि इंडिकेशन क्या होगी। काक्सी की इंडिकेशन इस तरीके से होगी कि जब आप अपने फ्लोर को देखेंगे वो से सुबह या शाम में, तो इसकी जो ड्रॉपिंग होगी उसके अंदर ब्लड आ रहा होगा। जब ब्लड आ रहा है इट्स मीन कि इसकी जो आंतें हैं, इसके पोटे से निकलने वाले आगे आंतें हैं, उसके अंदर जख्म हो गया और उसमें से खून जो है वो ड्रॉप आउट हो रहा है। अब ये जो बीमारी है ये भी बड़ी खतरनाक होती है, ये भी सेम लाइक जैसे जिगर की बीमारी है कि आस्ता आस्ता जो बर्ड है वो कमजोर होना शुरू हो जाता है और आखिर में इसकी डेथ हो जाती है। अब इसको कवर करने के लिए काक्सी क्योर का हम कोर्सेज करवाते हैं। टॉक्सी क्योर का कोर्स असल में हम ब्रूडिंग के दौरान भी करवाते हैं, 18 से 24 दिनों के दरमियान, जब उसकी एज 18 दिन होती है उससे लेकर 24 दिनों तक हम उसका
कोर्स करवा देते हैं, ठीक है। उससे ये है कि इसकी जो अंदर इम्यूनिटी होती है वो भी स्ट्रांग हो जाती है, हल्का-फुल्का चलने वाला जो इसका जरासीम होता है वो भी मर जाता है और बर्ड बेहतर हो जाता है। अब काकसी को रोकने के लिए जब आपको पता चल गया कि इसको काकसी आ गया, आपने ड्रॉपिंग चेक की, उसके अंदर ब्लड आ रहा है, तो फिर उसके लिए मेडिसिन है काकसी क्योर। काकसी क्योर प्लस एडिक हम चलाते हैं। काकसी क्योर चलाने के बाद जब हम एडिक चलाएंगे उसमें जो भी विटामिन की कमियां शमियां होंगी वो इसकी पूरी हो जाएंगी बर्ड की, और बर्ड आपका तंदुरुस्त हो जाएगा। अब फार्मिंग असल में आपके बर्ड के ऊपर जितना आप कंट्रोल या जितना आप उसको देखेंगे, देखभाल करेंगे, आपकी फार्मिंग उतनी ही स्मूथ चलेगी। ये 4 से 6 दवाइयाँ हैं, जब भी आप अपना काम शुरू करें फार्मिंग का, ये 4 से 6 दवाइयाँ आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि बीमारी आई है देन ही आप उसको इस्तेमाल करें। आप उसको वीक के 1 वीक में कोई एक मेडिसिन चला दें, अगले वीक में उससे कोई अगली मेडिसिन चला दें, ताकि अगर आपके बर्ड को किसी किस्म का कोई इश्यू आ रहा है, वो उसको कवर हो जाए। बाकी आज हमने तकरीबन 5 बीमारियों के बारे में स्टडी की है, बुखार, कुरेज़ा, जम्बोरो, जिगर का खराब होना और काकसिक्योर वगैरह। इनको आप अपने फ्लोर के ऊपर चेक कर सकते हैं। कल्चर करना बर्ड को खुद सीखें, क्योंकि जब आप कल्चर करना सीखेंगे आप हाफ से ज़्यादा बीमारियों का आपको पता चल जाएगा, और 1-2 बार आप जब उसका क्योर करेंगे तो नेक्स्ट आपको किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं रहेगी। बाकी भी किसी भी सवाल के लिए या कुछ आपने कोई इंक्वायरी हो आपकी, नीचे चलते हुए नंबर 0305425561 पे आप राब्ता करके हमसे पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह अब्दुल्ला इकबाल पोल्ट्री फार्म आपके लिए अवेलेबल होगा। अल्लाह हाफ़िज़।